बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर ताज मोहम्मद ख़ान इस्लामाबाद से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। मैं आपको अपनी यूट्यूब चैनल में खुशामदीद कहता हूँ और बहुत बहुत वेलकम करता हूँ। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो ज़रा करम सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन भी दबा दें ताकि मेरी अगली सारी वीडियो आपको पहुंचता रहे। इसको आगे शेयर कर ले ताकि दूसरे लोग इससे मुस्तफ़ीद हों। एक गुजारिश ये है कि अगर आप किसी भी बीमारी के बारे में आगाही चाहते हो तो मुझे मोबाइल या व्हाट्सएप पर मतलूबा टॉपिक से आगाह करें ताकि अगली वीडियो मेरे इसके बारे में हो। आज मेरी मौजू है कांसी। कांसी यानी कफ क्या है? कांसी किसी भी मौसम में हो सकता है, मगर ये सर्दियों में और फिर बहार के मौसम बहार में खुसूसन तकरीबन हर बंदे को हो सकता है। कांसी खुश्क भी हो सकता है और तर कांसी यानी बलगम वाली भी हो सकता है। सर्दियों के मौसम में अचानक घर से निकलने, गर्म सर्द होने या मुनासिब कपड़े न पहनने की वजह से गर्म सर्द हो जाना और कांसी हो जाना एक मामूल की बात है। अगर बर वक्त इलाज न किया गया तो ये नमूनिया में भी या दमा अस्थमा में भी तब्दील हो सकता है। यानी अगर वक्त पे ना हो तो फिर ये आगे जाके ना कॉम्प्लिकेटेड हो जाती है और फिर लंग्स जो है ना वो बलगम से भर जाते हैं और इसका मसला ये होता है कि ये कॉम्प्लिकेटेड शक्ल इख्तियार कर लेता है। तो इसका बर वक्त इलाज करना चाहिए और परहेज भी करना चाहिए। फिर ये कांसी की बीमारी बच्चों और बूढ़ों को नौजवानों के मुकाबले में ज़्यादा होता है। जब हवा की नाली में कभी सूजन आता है तो कांसी शुरू हो जाता है और सांस फूल जाता है, लंग्स में बलगम भर जाता है। अगर ये चंद दिनों से हो तो ये एक्यूट होता है। इसके साथ मरीज को बाद औकात अगर इसमें शिद्दत हो तो बुखार भी हो जाता है। नज़ले की वजह से कांसी हो सकती है। अगर ये चंद हफ्तों तक रहे तो ये क्रानिक सूरत इख्तियार कर लेता है और ये आगे कॉम्प्लिकेटेड शक्ल भी इख्तियार कर लेता है। ये टेस्ट से पता चलता है कि ये सिर्फ कांसी है या ये टीबी की शक्ल इख्तियार कर लेता है। अगर ये 1-2 हफ्ते हो तो फिर आपको लाजिमन इसका टेस्ट करना चाहिए कि खुदा ना वास्ता कहीं टीबी की शक्ल इख्तियार तो नहीं की। दमे की सूरत भी इख्तियार किया जा सकता है। अंदाज़ा एक्सरे या टेस्ट से हो सकता है। असल मर्ज क्या है? कांसी शुरू हो जाने के बाद हवा की नाली में इन्फेक्शन हो जाता है और इस इन्फेक्शन में उस वक़्त भी इजाफा हो जाता है जब इसका मरीज गर्द आवर माहौल में सांस लेता है या धुएं से भी इसमें इजाफा होता है। साथ ही इसके साथ गले में दर्द शुरू हो जाता है और बुखार हो जाता है। सांस फूल जाना और सांस लेने में दुश्वारी, दमकुशी आ जाता है। इसके 2 अक़साम हैं। एक होता है खुश्क कांसी यानी वो कांसी जिसमें बलगम का इखराज यानी जिसमें बलगम का इखराज होता है, और दूसरा खुश्क कांसी होती है। ये खुश्क कांसी एक होती है और एक तर कांसी होती है। तर कांसी में बलगम का इखराज होता है, जबकि खुश्क कांसी जैसा कि नाम से जाहिर है इसमें बलगम का इखराज नहीं होता है। मंशियात के इस्तेमाल वाले खुसूसन सिगरेट नोशी करने वाले लोग इससे ज़्यादा मुतासर होते हैं। कांसी से बच्चे बूढ़े ज़्यादा मुतासर होते हैं। अगर कांसी का बर वक्त इलाज न किया गया तो ये उमूमन बूढ़ों में यही कांसी दमा में और बच्चों में नमूनिया की शक्ल इख्तियार कर लेता है या बासूरतों में दोनों भी सूरतें हो सकती है। यानी नमूनिया भी हो सकता है और दमा भी हो सकता है, दोनों बैक वक्त हो सकते हैं। अब इसके आते हैं इलाज की तरफ। इलाज इसकी नंबर 1 दवाई जो है ना, 1 नंबर दवाई है इकोनाइट 200। इकोनाइट नेप प्लस नेप इकोनाइट
नेप। सर्द हवा लगने से खुश्क खांसी, गले में दर्द वाली खांसी जिसके साथ बुखार हो, बेचैनी हो, शदीद प्यास हो, घबराहट और मौत का खौफ हो, दम घुटने वाली खांसी या बालाई आलात तनफ्फुस की इन्फेक्शन हो, तो इसके लिए इकोनेट बेहतरीन और सबसे अच्छी दवाई है। दूसरे नंबर दवाई है अरसिंकम अल्बम 30। आधी रात के बाद शिद्दत खांसी की शिद्दत में इजाफा हो, मरीज उठकर बैठ जाए, मरीज सीधा नहीं लेट सकता है, ये दवा मरीज की इम्यूनिटी को बढ़ाता है। इन्फेक्शन के लिए और सांस की अमराज के लिए ये बेहतरीन दवाई है। एक और दवाई है ब्रायोनिया 30। खुश्क खांसी और कब्ज, सीने में दर्द, सुबह को हरकत और सर्दी से और रात को शिद्दत में इजाफा होता है। यानी इसकी शिद्दत जो होती है ये सर्दी से होती है और रात को भी इसमें इजाफा होता है। खांसी खुश्क होता है, दौरान खांसी मरीज हाथों से छाती को दबाए रखता है। यानी इसके साथ खुश्क खांसी होती है, बलगम का अखराज नहीं होता या बिल्कुल कम होता है और सीने में इसके साथ दर्द होता है। एक और दवाई है स्पाइडोस्पर्मा, इसको ये मदर टिंचर, इसको कुबराचो भी कहते हैं, मदर टिंचर। खांसी के लिए अव्वलीन दवाई है, खुसूसन उस खांसी के लिए जो क्रॉनिक होकर दमा की शक्ल इख्तियार कर चुका हो, क्योंकि इस दवा को होम्योपैथिक का इनहेलर भी कहते हैं। ये बहुत बेहतरीन दवाई है इसके लिए और इसको होम्योपैथिक का इनहेलर भी कहते हैं। ये फौरन इसको सांस के मसाइल को उसको कंट्रोल करता है। एक और दवाई है सोरेनियम 200, दमा सर्दियों के मौसम में खांसी के लिए अव्वलीन दवाई है। अगर सर्दी के मौसम में खांसी हो तो सोरेनियम 200 सबसे अव्वलीन और बेहतरीन दवाई है। एक और दवाई है मेडोरेनियम 200। खांसी या दमे के हमले अगर गर्मियों में हो, रात को तकलीफ में इजाफा होता है, तो ये मेडोरेनियम 200 में या 1 में इसको ऊंची पोटेंसी में आप इस्तेमाल कर सकते हैं। सोरेनियम उमूमन सर्दियों की दवाई है, सर्दियों में अगर खांसी हो, और मेडोरेनियम जो है ये गर्मियों की दवाई है, अगर गर्मियों में खांसी हो जाए तो उसकी बेहतरीन दवाई है। एक और दवाई है स्पोंजिया 30, ये सांस का फूल जाना और खुश्क खांसी की बेहतरीन दवाई है। एक और दवाई है इंटमटाट 30, सांस में कड़कड़ाहट और जकड़न हो, फेफड़ों में बलगम, खांसी से जमा हुआ हो, बलगम यानी बलगम जमा हुआ हो, खांसी के साथ जमी हुई बलगम की कड़कड़ाहट हो, फेफड़ों का फालज हो, बाज़ औक़ात फेफड़े बिल्कुल काम करना छोड़ जाता है, तो उसकी बेहतरीन दवाई है ये। हल्का मुज़म्मन नज़ला हो, बच्चों और बूढ़ों के लिए बहुत बेहतरीन दवाई है। सांस की नाली और फेफड़ों की नालियों का वरम हो, इस्तिस्का यानी जिस्म में सूजन और स्वेलिंग और पानी पड़ जाना, या फेफड़ों का फालज हो, सांस का रुक जाना, सांस की तकलीफ हो, तो ये इंटमटाट 30 इसकी बेहतरीन दवाई है। एक और दवाई है सेम्बुकस नेग्रा 30, ये बच्चों की दवा है। अचानक सांस की तकलीफ की वजह से रात को उठकर बैठ जाना, तो ये बेहतरीन दवाई है उसकी, सेम्बुकस नेग्रा 30। एक दवाई है सनेगा 30, शदीद खांसी, फेफड़ों में बहुत बलगम जम जाए, सीने, नरखरे और खांसी की नाली और सांस की नाली बलगम का जमा हो जाना, बूढ़ों की ये बहुत बेहतरीन दवाई है। इपिकाक 30, खुश्क खांसी, बेचैनी और शदीद परेशानी, फेफड़ों के ऊपर वाली झिल्ली की सोजश, ये दवा भी बच्चों के लिए ज़्यादातर इस्तेमाल होता है। बच्चे भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बड़े भी इस्तेमाल कर सकते हैं, मगर ये के बच्चों के लिए खुसूसी दवाई है। यूकलिप्टस क्यो मदर टिंचर, दमा जो नज़ले की वजह से हो, ये दवा सफ़ेदा की जो एक दरख्त है और पाकिस्तान के कोने कोने में दस्तयाब है, इससे बनी हुई दवा है और ये इन्फेक्शन की दवाई है, ये फ्लू की बेहतरीन दवाई है, ये नज़ला ज़ुकाम की बेहतरीन दवाई है। यूकलिप्टस क्यो मदर टिंचर। ब्लाटाउरी, ये दवा
कांसी के उन मरीजों के लिए ज़बरदस्त दवा है जो कांसी के साथ उसका ब्लड प्रेशर भी ज़्यादा हो। एक और दवाई है मिंतापेप जो है ये मदर टिंचर में भी इस्तेमाल हो सकती है, 30 में भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। खुश कांसी, काली कांसी जो सर्दी से बढ़ जाए और तपेदिक के मरीजों के कांसी के लिए लासानी दवा है। एक और दवाई है ड्रोसरा 200। आधी रात की कांसी के दौरे पड़े, कांसी के साथ गला बैठ जाए, कांसने से बलगम और सब कायापिया बाहर निकल जाए यानी उल्टी हो जाए, कांसी के साथ मुंह या नाक से खून आए, कांसी जो लेटने, हंसने, गाने और बिस्तर की गर्मी से बढ़ जाए। इसका परहेज जो है, परहेज बहुत जरूरी है। इसका परहेज जो है ना दवाई से भी बहुत बेहतर है कि अगर दवाई के साथ अगर बंदा परहेज करे तो ये बहुत बेहतरीन चीज है और इससे बहुत जल्दी इससे छुटकारा पाया जा सकता है। परहेज है तली हुई चीजें, चावल, मुरगद और रबादी अशिया से परहेज लाजिमी है। यही आज का मेरा वीडियो था। बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।